अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है सबका? ठीक हो? वेलकम टू अनदर व्लॉग। उम्मीद करता हूँ जी सब ठीक ठाक होंगे, खैर से होंगे, खुश होंगे। अच्छा जी जनाब, काफ़ी दिनों से ना मामा जी के साथ कोई फ़नी वीडियो, प्रैंक वीडियो नहीं बनाई, तो आज हम जो व्लॉग शूट करेंगे ना वो होगा खामोश व्लॉग। हाँ जी, मामा जी को ना हम डिफरेंट लुक्स देंगे पर बोलेंगे नहीं, उनका रिएक्शन चेक करेंगे जी वो कैसा रिएक्शन देती हैं। तो जल्दी से जो है ना वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाओ जी। व्लॉग स्टार्ट करने से पहले ना मैं आप लोगों को गुजरांवाला का मौसम दिखाता हूँ। ये देखें जी, वाह जी वाह, काले बादल आए हैं। 3-4 दिन से ना गुजरांवाला का मौसम जो है ना बड़ा कमाल हुआ हुआ। चेक करें आप, लगता है आज फिर बारिश होगी। तो अब चलते हैं नीचे, वीडियो स्टार्ट करते हैं अपनी। कोई काम भी नहीं कर देता है मेरे पीछे करना क्यों गाने तेरी करना नहीं कुछ खाना है बस खाने पे काची छाड़ दी उतर हो जा काची परे हट क्यों गाने करना की तेन बार बार उतारी जा रहे की उधर होके मैं गर्मी बड़ी हुई है काशी की है तेन काशी में थप्पड़ मारना तेरे देखिए जरा कितना प्याज चलता है। चलो देखिए तंग कर जा रहे की गल आज गुंगा हो गया बोल क्यों नहीं उधर इधर आओ, इधर आओ। आज ना ना फनी वीडियो थी, इधर आके बैठ जाओ। आज दोस्तों कैसी लगी वीडियो? आज फनी वीडियो थी, खामोश व्लॉग दिया सारा, ठीक है। ते तुहानू तंग करना सी, तुहाडा रिएक्शन चेक करना सी। आज दोस्तों वीडियो कैसी लगी जनाब? पसंद आई है तो कमेंट में जरूर बताइएगा। तो चैनल को लाइक करना ना भूलिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।